सो गाइस हमारे सामने प्रेजेंट है ऑल न्यू अपाची आरटीआर 160 सीसी ब्लैक कलर में, जो कि आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का लुक है। अब सबसे पहले ना आपको मैं इसका एग्जॉस्ट साउंड चेकआउट कराता हूँ कि 2024 में कितना इसका एग्जॉस्ट है वो स्मूथ हुआ है, क्या कुछ अपडेटेड आई है आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले इसका मीटर कंसोल देखोगे, कुछ इस तरीके का इसका मीटर कंसोल है, काफी प्रीमियम लगता है। एग्जॉस्ट सेक्शन की मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे आपको मैं इसका एग्जॉस्ट दिखाता हूँ। देख सकते हो कुछ इस तरीके का एग्जॉस्ट है, आप यहाँ पे सुनना।